हफ्ता एक बार की बात है। कक्षा एक के बच्चों की टीचर ने कहा, कल सब कोई मजेदार चीज लेकर आना। अगले दिन रोहन एक तोता लेकर आया, लेकिन वह तोता अलग ही निकला। उसने लाल टोपी पहनी हुई थी। टीचर मुस्कुराकर बोली, वाह, ये तो बड़ा स्मार्ट तोता है। इसने टोपी किसने पहनाई? रोहन बोला, मैडम, मैंने नहीं पहनाई, ये खुद पहनता है। सब बच्चे और उसे हंसने लगे। फिर तोता बोला, नमस्ते मैडम। टीचर हैरान हो गई। अरे, ये तो बोलता भी है, तोता बोला। हाँ, और मैं होमवर्क भी नहीं करता। अब तो पूरी क्लास हंस हंस कर पागल हो गई। टीचर ने हंसी के साथ कहा, लगता है इस तोते को भी क्लास एक में एडमिशन देना पड़ेगा। सीख, जब पढ़ाई मजेदार हो तो सबको अच्छी लगती है।